सर्दियों में यह चीज़ खाने से टाइफाइड, हड्डियों का बुखार खत्म हो जाता है, पाचन सिस्टम भी दुरुस्त हो जाता है और इम्यूनिटी भी बढ़ती है। तो ये एक घरेलू नुस्खा है जो मैं आपको बनाना बताने वाला हूँ, जो कि पुराने समय से हमारी दादी और नानी इस्तेमाल करती हुई आ रही हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। दोस्तों, टाइफाइड यानी हड्डी का बुखार होने पे होता क्या है, अचानक से तेज बुखार आना शुरू हो जाता है, सर में दर्द होने लगता है, गले में खर्रास और मांसपेशियां और जोड़ों में तेजी से दर्द होना शुरू हो जाता है। अब इसको दूर करने के लिए आप क्या करते हैं, आपको डॉक्टर के पास जाना होता है और दवाई लेनी होती है। यदि आप दवाई ले रहे हैं तो अच्छी बात है, लेकिन आप इसके साथ ही ये वाला नुस्खा भी इस्तेमाल करके दे सकते हैं। अब ये जो मेरे हाथ में आप चीज़ देख रहे हैं, इसका नाम है मुनक्का, जो कि आपको आपके घर के आसपास आसानी से मिल जाती है। बहुत ही सस्ता ये मिलता है। सबसे पहले आप इसको अच्छी तरह से वॉश करिए और इसमें छोटे छोटे आपको बीज भी देखने को मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, इसके अंदर से आपको सभी बीज निकाल देने हैं और इसको आपको कितना इस्तेमाल करना है वो भी ध्यान से समझ लीजिए। तो आप इसको 2 या फिर 4 ही इस्तेमाल करें। 2 भी अगर आप इसको डेली इस्तेमाल करेंगे तो आपको फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। आप इसको आज से ही खाना शुरू करिए और आप देखेंगे आपके बुखार में काफ़ी सुधार आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बनाने का तरीका बताता हूँ, फिर इसको इस्तेमाल कब और कैसे करना है और किस किस को करना है वो भी मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले हम इसके सभी बीज हटा देंगे और बीज हटाने के बाद दोस्तों इसमें हमें एक चीज़ और मिलानी होगी जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों, मुनक्के की अगर हम बात करें तो मुनक्का आपके पेट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यदि आपकी पाचन क्रिया ठीक नहीं रहती है तो इसको दुरुस्त करने के लिए भी आप मुनक्के का इस्तेमाल कर सकते हैं। मुनक्के के तो वैसे कई फ़ायदे होते हैं, क्योंकि इसमें आयरन और मैग्नीशियम पाया जाता है। इसके साथ ही इसमें फाइबर भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो यहाँ पर हमने सभी टिक्की तैयार कर ली है, मतलब हमने इसको जितने भी बीज है वो निकाल लिए हैं। इसके बाद हमने इसमें एक चीज़ और ली है जिसको बोलते हैं खोखला। खोखला या खोखला कई चीज़ें लोग बोलते हैं। यह आपको आपके घर के आसपास पंसारी की दुकान पे आसानी से मिल जाता है। अब जैसे कि आपने सभी मुनक्के के अंदर के बीज निकाल दिए हैं, आप इस तरह से इसको डुबाएंगे और आपको 2 को एक साथ इस तरह से जोड़ देना है और ये आप देखेंगे ये बिल्कुल अंजीर के शेप में आ चुकी है और आप देख सकते हैं बिल्कुल टिक्की की तरह ये बन चुकी है। अब ये इसी तरीके से आप 2-2 का मेल बना लीजिए और अच्छी तरीके से इसमें आप खोखला मिला लीजिए। तो दोस्तों, इसको खाने से आपकी खांसी और जो बलगम वाली खांसी होती है वो भी खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही ये जो हड्डियों का बुखार होता है इसमें तो ये काफ़ी लाभकारी होता है। कई लोगों को इसका फ़ायदा भी पता होगा। तो इसी तरीके से आपके पास जितने भी मुनक्के हैं उनको आप इस तरह से डिप कर लीजिए। और दोस्तों, अगर आपको मतलब ये बुखार नहीं है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बहुत ही लाभ मिलने वाला है, आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होने वाली है। तो चलिए मैं आपको फटाफट से इन सभी को बना के इसको खाने का तरीका बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारी सभी टिक्की बिल्कुल बन के रेडी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, एक तवे को हम गर्म होने के लिए रख देंगे और जितनी भी हमने टिक्की तैयार की है उसको हम अच्छी तरीके से भूनेंगे दोनों साइड से। लेकिन दोस्तों याद रखें, इसमें आपको किसी भी तरीके का तेल या फिर घी का इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे कि ये दोनों तरफ से हल्के हल्के से ब्राउन हो जाएं, इनको आप खा सकते हैं। खाना कैसे है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए हमारी सभी टिक्की अच्छी तरीके से भुन चुकी हैं, दोनों तरफ से इनका कलर हल्का हल्का सा ब्राउन हो चुका है। अब दोस्तों, आप इसे रोजाना इस्तेमाल करेंगे तो आप इन्हें रोजाना सेक लीजिए और इसके बाद इसको इस्तेमाल करना है आपको सुबह बिल्कुल खाली पेट। तो आप इसकी अगर 2 टिक्की भी रोजाना खाएंगे तो ये आपको काफी लाभ देगा। और इसके साथ ही दोस्तों, आप मुझे खुद नीचे कमेंट करके बताएंगे कि हाँ, ये बहुत ही अच्छा आपने एक नुस्खा बताया है। इसको इस्तेमाल करने के बाद आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और डॉक्टर की दवाई भी खाते रहिएगा। तो आई होप कि वीडियो आपको